त्यांना आणि त्यांना सांगितल्या दिवस आहे त्याची तयारी काय केली आहे आणि आम आदमी पार्टीची त्याविषयी काय भूमिका असेल त्यासाठी आपले अधिकारी आहेत आम आदमी पार्टीचे त्यांना विनंती करते की त्यांनी आपल्या पार्टीची भूमिका मांडावी में हैंडल मैं मैं आपको आपको जो जो पिछले साल आई आई थी, थी, वो किन परिस्थितियों उससे अवगत कराना चाहता हूँ बाढ़ आने के प्रमुख चार कारण पहला कारण स्वामी विवेकानंद जी का स्मारक, स्मारक बनाया गया वो जो बांध है उसको टोटल लंबा नौ सौ अस्सी मीटर है एक सौ सैंतीस मीटर स्क्री में जहाँ से पानी उसमें से एक सौ सत्रह मीटर का जो एरिया है वो स्मारक की वजह से ब्लॉक हो तो दोनों तरफ सिर्फ दस दस मीटर की जगह बचा है और उस स्मारक के नीचे पांच हजार है जहाँ पर लाइब्रेरी और हॉल तो पहला जो पानी को बहने की जो तो अड़चन है वहाँ से निर्माण और दूसरा सामने जो रास्ता है रास्ते के नीचे जो अंडरग्राउंड कवर्ड है सिर्फ दस दस फीट के दो कवर जो तो एकदम ज्यादा पानी लेने की क्षमता जिनमें नहीं है 2016 में डी ने एक कर स्टडी करके महानगर पालिका को बताया था कि 21 क्यूबिक मीटर के कम से कम तीन कन्वर्ट होने चाहिए तो 2016 से अब तक महानगर पालिका सो रहे उसके आगे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे क्रेजी कैसे क्रेजी कैसे में सेवन मेंबर्स का काम चालू था हल्दी राम वहाँ था

सब होने के बाद भी पिछले एक साल तक शासन और प्रशासन अभी तक सोया हुआ जब जनता ने देखा जो बाढ़ जब जनता ने उन्होंने देखा कि शासन प्रशासन कुछ भी नहीं कर रहा तो उन्होंने हाईकोर्ट में गुहार लगाई हाईकोर्ट ने पूछा गया शासन प्रशासन को तो कि आपने प्रेंट तो ये डेवलपमेंट दो कंट्रोल रूल्स के तहत जो ये नो डेवलपमेंट जोन है इसका आपने वायोलेशन किया है

ऐसा जब कोर्ट ने सुझाव दिया और कोर्ट नाराज हुआ तो महाराष्ट्र के जो तो एडवोकेट जनरल का मांग होता है माफी मांगनी पड़ेगी और उन्होंने भी कि जो कोर्ट उसके तो अब सवाल इस बात का है की शासन प्रशासन के लिए रुकेगा या शासन प्रशासन को बाली जाने से पहले काम पूरा करना चाहिए आज तीस तारीख है सात जून के बाद कभी भी मानसून आ सकता है और आज जो परिस्थिति है ये जो तो चार मुद्दे मैंने आपको गिनाए ये चार मुद्दे के अलावा नदी नाग नदी और पूरी नदी पे जगह जगह पे दीवारें टूटी हुई है जगह जगह पे मलबा गिरा हुआ है जहाँ जहाँ पे दीवारें टूटी हुई है जब पानी आएगा तो वहाँ से मिट्टी रहेगी मिट्टी रहने के बाद और भारी नुकसान होगा नाले के अगर टोटल में जो बिल्डिंग है उनका भी नुकसान हो सकता है तो पिछले साल जो परिस्थिति थी उससे भी ज्यादा बेहतर परिस्थितियां लगाना चाहती और चार दिन पहले उप मुख्यमंत्री ने का दौरा किया और उन्होंने आश्वासन दिया कि जो छोटे मोटे काम है जो आपके अल्प तो शॉर्ट टर्म जो काम है हम तीस दिन तक पूरा करें और लॉन्ग टर्म काम के लिए उन्होंने टाइम लगे नहीं दिया तो बीस जून तक क्या इंडो दफर रुकेगा क्या शासन प्रशासन अब तक छोड़ा हुआ क्यों है और ऐसा विकास दूसरे लोगों की जान और मान का नुकसान हो ऐसा विकास का हम क्या करेंगे और जहाँ शासन और प्रशासन थोड़ी सारे नियमों का कानून का उल्लंघन कर रहे हो जनता ने कहा जाना चाहिए इस बात को लेकर हम लोग आज कैंसर के पास भी गए थे हमने उनसे ये मांग की कि आप हमारे साथ चलो हमारे प्रतिनिधि मंडल के साथ चलो हम आपको दिखाते हैं कहाँ कहाँ पे नाला टूटा हुआ है कहाँ कहाँ पे मौका जमा हुआ है ये चार मुद्दों तो आपने स्टेटमेंट किया लेकिन आपने आज तक कोई कार्रवाई की नहीं लेकिन जो पूरी तीन मंत्रियों में आखिर तक जो मलबा जमा है उसके ऊपर भी आपको तो कुछ तो कार्रवाई तो तो करनी है तो हम एक बहुत ही आपदा जैसी स्थिति में आ चुके हैं और हमारी मांग है कि चौबीस घंटे तीन में काम करके इसकी जल्दी हो सके सारे काम पूरे होने चाहिए और सरकार में शासन में घटन लेके तुरंत जो है आगे ऐसी मंत्री निर्माण ना हो काम आप ये आप जो जिन नदी में सर्वे करने गए थे उसकी दुर्दशा कैसी है। इसके पूरे फोटोग्राफ जो है हमने लिए हैं, है, वो हमने इनको दिए हैं आपके कलेक्टर है, को आपके साथ भी शेयर कर सकते हैं प्रधान जी यहाँ के जो संचालक है आपका नंबर देखता हूँ आपकी फोटोग्राफर देखेंगे तो आपकी समझ आएंगे

और हमने जितना सर्वे किया है और पार्टी ने किया होगा और एक एक करके सारी चीजें आपके सामने करेंगे रही है चाहे समस्या है चाहे आपके यहाँ की आउटफिट की समस्या है आपके कोसी की समस्या है समस्याएँ तो बहुत है लेकिन जो गलत समस्या तो आज आने सामने खड़ी है उसका ध्यान है और आने वाले समय आपसे जाफेद साहब से

जहाँ तक डेवलपमेंट कंट्रोल रूल बोलती है कि एनी स्पेसिफिक, एनी स्पेसिफिक स्पेसिफिक वाटर बॉडी है तो उसकी इम्पोर्टेंस के हिसाब से उसमें 100 मीटर या 50 मीटर या चौथी मीटर का जोन ऐसा होना चाहिए नो डेवलपमेंट जोर तो ये तो एक डी सी आर में रूल है और ये रूल को जो वायलेट करता है उसको एम आर टी टी एक्स के अनुसार उस पर कार्रवाई होना चाहिए अब एम आर टी एक्ट के हिसाब से अगर चाहे तो उस पर यह कार्रवाई हो सकती है लेकिन प्रशासन और शासन अपने अधिकारियों को सेफ करने के कोशिश में ये फिर से वो वाली स्थिति फिर से डेवलप होने की शक्यता निर्माण हो गई और इसके हिसाब से तैनाती होने की और भी ज्यादा शक्यता तो इसके लिए अभी आपके आम आदमी पार्टी क्या था? आगे तो हमने प्रशासन को जैसे आज हमने मिले कलेक्टर साहब को मिले और तो साहब को तो मिले चौदी सर को तो उनको यही अवगत कराना कि जो अवैध जल्दी से जल्दी हटाया जाए उसके लिए इंक्वारी बैठाना उसके लिए कोर्ट में जाना कोई जरूरत नहीं होना चाहिए ऑलरेडी उसके रूल है और वो रूल के हिसाब से अवैध बालकाम को जल्दी से जल्दी हटा के उसको वो करना चाहिए तो उन एक ही बात बताया उनको कि उस अवैध बालकाम के साथ साथ वहाँ के लोगों के भी अवैध बांधकाम लेकिन वो नॉन स्पेसिफिक लोग है जिनको कुछ मालूम तो लेकिन जो लोगों ने तो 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 उनके लिए एफ आई आर दर्ज है चाहिए ये हमारा कहना था उनको लेकिन उन्होंने इस बात को टैल दिया कि इसको अपन इंक्वायरी इस होंगी कब हम करेंगे हमें कमेटी बैठा दिया है तो ये हमको थोड़ा अफेक्टिंग लग रहा है ये बात उन्होंने जो स्केटिंग नहीं थी वही सिर्फ हटाई गई है बाकी अगत्य बात काम वैसे ही है और वो अगत्य बात काम हटाना बहुत जरूरी है लेकिन जन होने की बहुत ज्यादा शक्यता है क्योंकि कब दूर तो आ जाएगा कब दर्द छोटी होगी और तब वो सेम प्रॉब्लम रिपीटेड हम लोग नहीं बता सकते और इस हिसाब से हम लोग ज़्यादा चिंतित है आम आदमी पार्टी साइंटिफिक हमारे मिनिस्टर के जो डेड है तो इन्होंने से से स्टडी स्टडी किया किया हम लोगों को उन्होंने हमारे जो ये हमको तो ओपनली दिख रहा है कि क्या होने वाला है और तो इसमें हम लोग चिंतित है और इसलिए हमने आप लोगों का सहयोग चाहते है की आप लोग इसमें हमारा सहयोग करो हम आपको एक एक पॉइंट दिखाएंगे कि कहाँ से गड़बड़ हो रही है और कहाँ पे कुछ अगर करेक्शन नहीं किया तो बार आने की हो ही सकता है आ? और उसके स्थानातरण के होगातरण चौबीस घंटे के अंदर किया जा सकता कोर्ट ने कमेटी स्थापित की है वो इतने चल्ण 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 तो वो की एक महीने का समय दिया गया था कमेटी को

सारे नियमों को तो ताक के रख के सब किया गया है और मुझे लगता है कि लोगों के ज्ञान जो है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और उसके लिए जल्द से जल्द सरकार ने प्रशासन ने उचित कदम में सभी लॉ जो है ये इसके सब आए और आप लोग अगर सहयोग देंगे तो हम एक दबाव बनाना जरूरी है नागरिकों की तरफ से तो ये काम जल्द ऐसी जल्द आपके सामने जो फुटपात है के सामने वो फुटपाथ एक आठ इंचल पे और उसका जो ड्रेनेज का जो वो है जाली है वो आठ इंच के है जब रोड पे पानी आएगा तो वो आठ इंच क्रॉस करके जाना तो जाएगा ये साइड से उसको ना आप उतर के देखें इतना वायरेट किया है कि आप एक छोटे छोटी पॉइंट पे आपको मार्गदर्शन कर सकते हैं और आप अगर दिखाएंगे तो नागपुर नंबर वन स्मार्ट स्मार्ट से नहीं होगा छोटी छोटी करना ठीक है

तर त्यामध्ये दोन ते तीन दोन मध्ये अशी घटना घडली आहे की तिथे जे सहआयुक्त आहे ते आम्हाला बरोबर टाइम देत नाही ते म्हणतात तुम्ही अपॉइंटमेंट घेऊ या नंतर या हे आम्ही बोलत नाही तुम्हाला जिथे जायचं आहे तिथे जा है ना तर ह्या सगळ्या गोष्टीवरून पण आम्ही कम्प्लेंट केली कमिशनर साहेबांना तर त्यांनी म्हटलं की आम्ही कोशिश करणं पाहिजे तुमच्यासोबत कारण की जे प्रॉब्लेम्स आहे ते आम्ही तुम्हाला मांडतो ते आम्हाला मांडावं लागेल दोन अधिकाऱ्यांकडे आणि दोन अधिकाऱ्यांकडे आणि असंही नाही की कोणी आणि गर्दी करून त्यांच्याकडे तरी निवेदन द्यायला त्यांच्याकडे चालले आणि त्यामध्येही त्याचे एक दोन आहे अतिशय महाल दोन आहे या ठिकाणी पण आम्हाला हे प्रॉब्लेम फेस करण्यात आले तर समजा एका पॉलिटिकल पार्टीला हे प्रॉब्लेम फेस करण्यात येत आहे तर सामान्य नागरिक तो असेल

मीडिया हमको तो सरकारी करती है तो मेरे ख्याल से उनको वो को बिल्कुल उनका, उनका इंवॉल्वमेंट उसमें है कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की मीडिया नागपुर रोड बन पेचरा सगरी में हो ग्राउंड वॉटर लेवल ही खाली गेली आहे झाडांचं प्रमाण नागपूरमध्ये भरपूर प्रमाणात कमी झालेलं आहे ज्याप्रमाणे आपण सांगू शकतो की आपण सुद्धा अमरेलीचा मुद्दा घेतला जर बांध फुडला कधी काळी अमरेलीचा बांध फुडला तर अंबादरी फक्त करून नागपूर राहून कारण की मेट्रोचे जे पिलर्स बनले आहेत ते पिलर्स हेरिटेज असल्यानंतर सुद्धा परमिशन न घेतात इथे झाड कापण्यात आलेले आहे अंबादरीच्या परिसरामध्ये जवळपास शंभर झाड कापले झाडं काही करते माती रोखून ठरते त्यामुळे व्हायब्रेशन कमी होतात आता झाडं कमी झाल्यामुळे त्या मेट्रो दर पंधरा मेट्रो वाहते आणि त्यामुळे जे व्हायब्रेशन फिरतात त्या व्हायब्रेशन मुळे त्यांची जमीन पुरुषित होत्या आणि कधी ना काळी जर तो बांध फुटला <ONEY> तो नागपूरभर वाढली ही सर्वात मोठी गंभीर समस्या आहे त्यानंतर नागपूर प्रशासन इतकं झोपलेलं आहे कारण की तुम्हाला सांगतो जेव्हा पण पाणी येते पावसाळा सुरू होतो त्याच्या चार महिन्यात स्ट्रोम लाईनची झालेली नाही जेव्हा यांना माहित होतं सप्टेंबर तेवीस सप्टेंबर दोन हजार तेवीस ला वाढ आली त्यानंतर यांनी आता सुद्धा सुरू आहे युद्ध पातळीवर काम होणे खूप गरजेचं आहे किंवा आपली सरकार म्हणते की आम्ही एका दिवसामध्ये म्हणजे चोवीस तासाच्या कालावधीमध्ये शंभर किलोमीटरचा रोड बनवू शकतो तर नागपूरमध्ये मग चोवीस तासांमध्ये काम उद्या पातळीवर काम नाही होऊ शकतात आणि नागपूर काम होत असं मला म्हणायला लागते कारण की जे ज्याप्रमाणे मध्य नागपूरातून ब्रिजचे काम आहे पूर्व नागपूरात ब्रिजचे काम आहे ज्याच्यामध्ये आणखी भलाई यांच्यामध्ये जनतेचा काही फायदा नाही असं मला वाटतंय कारण की सिमेंटीकरण करून जिथे फटाफट काम त्या ठिकाणी आणि जिथे जनतेला त्रास येतील पूर्व नागपूरमध्ये नागपूर महानगरपालिकेत सगळ्यात पाणी केलं आणि त्यावेळेस लोकांना दिशाभूल करून पाच पाच फॉर्म भरून त्यांच्याकडून त्यांचे अजूनपर्यंत नुकसान भरपाई मिळायची होती ती अजूनपर्यंत मिळालेली नाही अशा परिस्थितीत या प्रशासनाला ह्या हृदयामध्ये आम आदमी पार्टी आज आयुक्त कार्यालयात गेलेले होते जर ही परिस्थिती पुन्हा निर्माण होईल तर यापेक्षा कारण की तेरा सतरा त्याच्यामध्ये दौऱ्यामध्ये व्यंकटेशनगर पासून तर डॅमेज केलेल्या नाही म्हणजे पहिले तो जो होता तो तो पेक्षाही कमी तो आपल्याला आता दिसायला आहे आणि जास्त त्याच्यामध्ये ऑर्डर झालेले त्यामुळे जर असे ऑर्डर झाले की पहिल्यापेक्षा डबल ट्रिपल प्रमाणात आपल्याला पूर्ण